लड़का बड़े ध्यान से ड्राइंग बना रहा था कि पीछे से दादी जोर से छींकने का प्रैंक कर देती हैं। पहले तो बच्चा दादी को देख मुस्कुराता है, कुछ नहीं बोलता। फिर जब दादी दोबारा छींकती हैं, तो मुस्कुराते हुए, दादी यहाँ क्यों छींक रही हो, पीछे छींको ना। दादी मुस्कुराकर कहती हैं, ठीक है बेटा, अब नहीं छींकेंगे। बच्चा फिर दादी साइड मुंह करके ड्राइंग बनाने लगता है, जैसे ध्यान पूरा दादी पर हो। दादी बोलती, अरे बेटा सही से बैठ जाओ। तभी दादी फिर से छींक देती हैं। अरे दादी, नाक में टिश्यू रखो ना, आपकी छींक आ रही है। ठीक है बच्चा। जैसे ही दादी छींकने वाली होती, बच्चा तुरंत दादी के नाक बंद करके दूसरे हाथ से ड्राइंग करने लगा। अरे बेटा, दोनों हाथ से बनाओ। दादी, आपकी छींक आ रही, ऊपर छींको, मेरी ड्राइंग खराब हो जाएगी। अरे बेटा, ऊपर कैसे छींकूं? बेचारा दादी से परेशान होकर वहाँ से जाने लगा।